अगर आपको सर्दी खांसी से बहुत परेशानी हो रही है तो दादी का ये खास देसी काढ़ा एक बार जरूर बना के ट्राई करो। इससे आपको तुरंत बहुत आराम मिले। एक पतीले में 1 कप पानी लो, उसमें डालो अदरक, 4-5 तुलसी पत्ते, काली मिर्च और 1 लौंग। अब काढ़े को 5 मिनट तक अच्छे से उबालो, फिर डालो थोड़ा सा हल्दी और इसे अच्छे से मिला लो। काढ़े थोड़ा ठंडा होने पर 1 चम्मच शहद मिलाओ। बस तैयार है आपका इम्यूनिटी बूस्टर काढ़ा। में है दिन में 2 बार पियो और फर्क खुद देखो। ऐसी ही देसी रेसिपीज के लिए सब्सक्राइब करना मत भूलना।